Hello students, good morning. After summer vacation, now we are going to start the syllabus of second term. In the previous chapters, we have learned that a class consists of attributes and behaviors, where attributes are member variables and behaviors are member methods. Till now, generally we create a main method only in a class, but we can create many methods in a class. However, क्लास 9 में इस चैप्टर से क्वेश्चन नहीं रहेगा, लेकिन बुक के एग्जांपल्स को समझने के लिए इसका जानकारी जरूरी है, तभी हम बुक के एग्जांपल्स को समझ पाएंगे। अ क्लास हैविंग मोर देन वन मेथड्स लुक्स एज दिस पिक्चर वेयर ग्लोबल वेरिएबल्स आर डिक्लेयर्ड एट फर्स्ट आफ्टर दैट फर्स्ट मेथड इज डिक्लेयर्ड एंड आफ्टर क्लोजिंग द कर्ली ब्रैकेट्स ऑफ फर्स्ट मेथड सेकंड मेथड इज डिक्लेयर्ड एंड सो ऑन. Method is a named part of a class. It contains various instructions to implement any work. Methods are also known as functions, procedures, subprograms, subroutines, etc. एक्चुअली क्लास के बिहेवियर्स को रिप्रेजेंट करने के लिए हम लोग मेथड बनाते हैं और जितनी बार जरूरत हो उसको कॉल कर सकते हैं अपने प्रोग्राम में. मेथड का अपना बहुत सारा एडवांटेजेज है जिसके कारण हम लोग मेथड को यूज़ करते हैं. जैसे कोप ऑफ कॉम्प्लेक्सिटी. कोप ऑफ कॉम्प्लेक्सिटी मीन्स इट डिवाइड्स द मेथड इनटू स्मॉल मॉड्यूल्स, छोटे छोटे मॉड्यूल्स में डिवाइड कर देता है और सारा डिटेल्स जो है मेथड का वो उस मॉड्यूल्स में बाइंड कर देता है. सपोज कि अगर स्क्वायर रूट निकालना है तो हम लोग सिर्फ कॉल करते हैं स्क्वायर रूट फंक्शन को, ये सारा डिटेल्स कैसे कैलकुलेट किया गया स्क्वायर रूट वो उसके अंदर फिक्स्ड रहता है, वो सब उसके अंदर पैक्ड रहता है जो हमको दिखाई नहीं देता है. एंड रीयूजेबिलिटी मीन्स हुआ कि एक बार डिफाइन हो गया तो हम उसको बार बार कॉल कर सकते हैं. कोई एक फंक्शन हम एक बार बनाएं और चार बार पांच बार जितनी बार मर्जी हो अपने प्रोग्राम में हम उसको कॉल कर सकते हैं. तो यही प्रोसेस कहलाता है रीयूजेबिलिटी ऑफ द मेथड, जिससे हम लोग एक बार डिक्लेयर किए और बार बार उसका इस्तेमाल कर लिए. देयर आर टू टाइप्स ऑफ मेथड्स. Some methods are already created in Java. They are known as library methods. And some methods we can create our own, which are known as user-defined methods. We will learn about some library methods of math classes in Chapter 8. Here we have to learn about the user-defined methods. Method definitions consists of two parts. The first part is method header or prototype, and the second part is method body. Public static void main. This is the method header, and whatever written inside the curly bracket of main method is the body of the method. Here public is SS specifier that specify this method can be used publicly. Static is modifier that describe whether the method is a static or non-static method. Return type, it will be void or any other data type that the function will return. Method name, main, it is the name of method by which we can call it. And the string args is the parameter. Now in this syntax, SS specifier and modifiers are optional. If we don't want to use, we can ignore it. Method name along with method parameter is known as method signatures. Type of parameter and arguments. Actual parameter and formal parameter. Actual parameters appears in the method call statement or method invoke statement. And formal parameters appear in the method definition. Actual parameters are used to send or pass the value, whereas formal parameter is used to receive the actual values from the calling statement. Now, how can call any method? Accessing or calling or invoking a method. For a static method, if method is static declared, then it can be called by using class name, by using object name. Class name or object name dot method name. After that, parameters.
In case of same class, we may use method name parameters. If method is calling in same class in which it is declared, then we can call the method without using class or object name. But for non-static methods, it is compulsory to call the method using object name. जावा प्रोग्राम में कई मेथड हो सकते हैं, लेकिन ये स्टार्ट होता है हमेशा मेन मेथड से ही। अब बाकी के सारे मेथड इसके अंदर से कॉल किए जा सकते हैं। जैसे कि हम लोग एक एग्जांपल ले लें, हम लोगों को एक क्लास बनाना है रेक्टेंगल, एंड उस रेक्टेंगल क्लास में हम लोग मेथड बनाते हैं, एक स्टैटिक मेथड और एक नॉन स्टैटिक मेथड बनाते हैं। स्टैटिक मेथड में हम लोग मेथड बनाए कैलकुलेट, तो कैलकुलेट एरिया मेथड बनाते समय हम लोग सेम सिंटेक्स फॉलो किए जैसा कि मेन मेथड में यूज़ करते थे, लेकिन इसमें मेथड का नाम हम लोग चेंज कर दिए और पैरामीटर हमको जो इसमें चाहिए उसके अनुसार, जैसे कि हम लोग एरिया कैलकुलेट करेंगे तो लेंथ और ब्रेथ चाहिए रेक्टेंगल का एरिया कैलकुलेट करने के लिए, तो पैरामीटर में हम लोग फ्लोट लेंथ एंड फ्लोट ब्रेथ पैरामीटर में रिसीव कर लिए और फिर अपना उसका बॉडी लिखें क्या करना है, और फिर डिस्प्ले करने के बाद हम उसको क्लोज़ कर दिए। क्लोज़ करने के बाद फिर सेकंड मेथड बनाए सेम वे में, लेकिन इस बार हम लोग पब्लिक और स्टैटिक दोनों चूँकि ऑप्शनल था उसको छोड़ दिए, तो अब ये बिना स्टैटिक का बन गया नॉन स्टैटिक मेथड। इसमें भी हम लोग सेम काम किए हैं, चूँकि पैरामीटर कैलकुलेट करने के लिए भी हमको लेंथ और ब्रेथ की ही ज़रूरत है, तो ये कैलकुलेट पेरीमीटर नाम का मेथड बना जो ये दोनों चीज़ को कैलकुलेट किया पेरीमीटर, एंड कैलकुलेट करने के बाद सिस्टम डॉट आउट डॉट प्रिंटलाइन से इसको हम लोग डिस्प्ले कर दिए। डिस्प्ले कर देने के बाद फिर हम लोग अब मेन मेथड बनाए और मेन मेथड के अंदर डिक्लेयर किए वेरिएबल लेंथ के लिए और ब्रेथ के लिए, उसमें कुछ वैल्यू असाइन कर दिए। वैल्यू असाइन करने के बाद हम लोग क्या किए कि उसका 20.5 एंड जो वैल्यू है 40.5 डालने के बाद हम उस मेथड को कॉल किए एरिया कैलकुलेट करने के लिए, और कॉल करते समय रेक्टेंगल का यूज़ किए क्योंकि क्लास का नाम है, क्लास नेम के साथ कॉल हुआ है क्योंकि ये स्टैटिक मेथड है, ये क्लास नेम के साथ कॉल हो सकता है, और यहाँ से ए और बी दोनों वैल्यू को पास कर दिया गया। अब इस लाइन से दिख रहा है कि ये दोनों वैल्यू रिसीव कर लिया, ऊपर का जो पैरामीटर है लेंथ और ब्रेथ वो, तो यहाँ ये दोनों एक्चुअल पैरामीटर हो गया ए और बी, और जिसमें रिसीव किया है वो लेंथ और ब्रेथ हो गया उसका फॉर्मल पैरामीटर, यानी वहाँ से ए और बी से जो वैल्यू पास किया गया है वो वैल्यू ये दोनों रिसीव किया है लेंथ एंड ब्रेथ फंक्शन, और फिर कैलकुलेट किया एरिया और डिस्प्ले करने के बाद ये यहाँ से जब काम फिनिश हुआ तो फिर ये रिटर्न होकर वहीं पहुँच गया जहाँ इसको कॉल किया गया था, और फिर आगे का स्टेटमेंट रन किया। आगे दूसरे मेथड को रन कराने के लिए हम लोगों को ऑब्जेक्ट की ज़रूरत पड़ी क्योंकि वो नॉन स्टैटिक मेथड था, तो हम यहाँ एक ऑब्जेक्ट क्रिएट किए हैं। ऑब्जेक्ट क्रिएट करने के बाद हम लोग रेक्ट वन नाम से एक ऑब्जेक्ट क्रिएट किए ऑब्जेक्ट क्रिएशन सिंटेक्स से, और फिर रेक्ट वन के थ्रू हम लोग कैलकुलेट पेरीमीटर को कॉल किए हैं, और सेम वे में हम लोग ए और बी पास किए और ये वहाँ से कैलकुलेट पेरीमीटर वैल्यू को पेरीमीटर कैलकुलेट किया और वहाँ पे उसको डिस्प्ले कर दिया। तो ये सारा चीज़ हम लोग देख रहे हैं कि अलग अलग मेथड में हम लोग अलग अलग वर्क किए हुए हैं, और यहाँ से कॉल करते हैं तो अपना कॉरेस्पॉन्डिंग जगह पे जाके वो कॉल हो जाता है। वी कैन यूज रिटर्न स्टेटमेंट टू सेंड द कैलकुलेटेड रिजल्ट टू द मेन मेथड और कॉलिंग मेथड। टू नो अबाउट दिस, लुक दिस एग्जाम्पल। इन सेम class rectangle, now we have changed the prototype public static float calculate area. Look over here, we have changed the float instead of white. Now the calculated result is returned by using this statement return area. When we call from main method float ar equals to rectangle dot calculate area a comma b, the value of a and b is received by length and breadth after calculating the area. When it returns the area, this calculated area will return back to
this line and store in AR variable. After that, we will display the area from here. Then in this statement, return statement is used to return the value from any other method, because we cannot use the variables from one method in another method. A variable declared inside a method cannot be used in another method or outside, because they are local variables. Thank you.